ये कहानी एक क्यूट बिल्ले की है जिसका नाम है पुश, जो बास्केट में हवा से उड़ते हुए अनाथालय में जा पहुंचता है। वहाँ उसे एक अंडा मिलता है जिसका नाम हम्पटी है। वो दोनों बात कर रहे होते हैं कि तभी वहाँ कुछ लड़के आकर पुश को परेशान करने लगते हैं। हम्पटी उन लड़कों को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन लड़के उसे ही पकड़कर जमीन पर गोल गोल घुमाने लगते हैं। ये देखकर पुश को गुस्सा आ जाता है और वो उन्हें लकड़ी के चमचा से पीटकर जमीन पर गिरा देता है। इसके बाद पुश और हम्पटी में बहुत अच्छी दोस्ती हो जाती है। हम्पटी का दिमाग बहुत तेज होता है, वो नई नई चीजों को बनाता रहता है और वो आपस में मिलकर खूब सारी मस्ती करते हैं और बड़े बड़े सपने को पूरा करने के बारे में बातें करते हैं। उसके बाद दोनों दोस्त बने रहने की कसम खाते हैं। फिर हम्पटी बड़े सपनों को पूरा करने के लिए पुश से चोरी करवाता है, जिसके कारण दोनों पकड़े जाते हैं और सैनिक उनको अनाथालय की मालकिन के पास लाता है, जिसे वो दोनों अपनी माँ मानते थे। उनकी माँ उन दोनों को समझाती है कि चोरी करना गलत बात है। कुछ दिन बाद पुश एक सड़क पार कर रही बुढ़िया को खतरनाक बैल से बचाता है और पूरे गाँव का हीरो बन जाता है। नेक्स्ट पार्ट के लिए बस आपको एक लाइक करना होगा।